अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका तबीब हकीम लियाकत अली खिची अपने चैनल तिब की दुनिया मुफरद अज़ा के साथ। और आज जो टॉपिक आपके लिए हम लेकर आए हैं वो है बुखार, नज़ला, खांसी और गले की खराश के लिए। यानी बहुत सारे अहबाब का ये सवाल होता है कि मौसम के बदलते ही बुखार, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, खराश जो है वो लाहक हो जाते हैं। बच्चों को भी हो जाते हैं, बड़ों को भी हो जाते हैं। तो इसका कानून मुफरद अज़ा की रोशनी में कोई मुनासिब हल बताया जाए और ये भी बताया जाए कि ऐसा क्यों होता है। दोस्तों, अल्लाह ताला ने इंसान को बेहतरीन कवाम पर पैदा फरमाया है। हमारा जिस्म हमारा सबसे बड़ा मुआलिज है। जब मौसम तब्दील होता है तो हमारा जिस्म जो है वो मौसम के मुताबिक ख़ुद को एडजस्ट करता है। इसके लिए जो क़ुव्वत पाई जाती है उसको क़ुव्वत मुदाफ़ियत कहते हैं, इम्यून सिस्टम भी कहते हैं। तो जिन लोगों में ये क़ुव्वत किसी वजह से कमज़ोर हो जाती है तो वो हल्की सी मौसम की तब्दीली या कैफियत की तब्दीली की वजह से बुखार, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, खराश वगैरह में मुब्तला हो जाते हैं। तो मौजूदा जो मौसम चल रहा है इसके मुताबिक जब मौसम तब्दील होता है और गर्मी की आमद शुरू होती है तो जिन लोगों के जिगर सोज़शनाक होते हैं, उनके जिगर पे वरम होती है या आंतें सोज़शनाक होती हैं, तो ऐसे लोग बुखार, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, खराश, पेचिश और पेशाब में जलन, बड़े पेशाब का 2, 3, 4 बार आने के बावजूद भी जो है वो फरागत महसूस ना करना या टाइफाइड जैसी अवारज़ात जो हैं वो लाहक हो जाती हैं। ऐसी सूरत में प्यास बहुत लगती है, पेशाब ज़्यादा आता है, जलन के साथ आता है, कतरा कतरा आता है, नज़ला जो है वो केरे की सूरत में अंदर गिरता है, खांसी जो है वो खुश्क और कभी लेसदार होती है, गला दर्द करता है। तो ये सारी अलामात जो हैं वो लाहक हो जाती हैं। तो दोस्तों, इसमें आपने करना क्या है? इसमें सबसे पहले तो आपने ये ग़िज़ा रखनी है जो मैं आपको बता रहा हूँ। ऐसी सूरत में आपने कद्दू, देसी तूरी, टींडा, चकोतरा, भिंडी, अरवी इस्तेमाल करनी है। इसके अलावा केला, अमरूद, केले का मिल्क शेक, शरबत बजूरी, शरबत बादाम, ये चीज़ें इस्तेमाल करनी हैं। इसके अलावा आपने कस्टर्ड, जौ का दलिया, गंदम का दलिया, चावलों की खीर, ये चीज़ें आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अपनी खुराक को इस हिसाब से रखेंगे। शक्कर का शरबत, इसबगोल या बिलंगो मिला के वो भी आप पी सकते हैं। तो अब जो सूरत इसमें होती है, इसमें जिगर, मिसाना और आंतें ये मुतवर्रम होती हैं। ठीक है। तो अब इस सूरत में करना क्या चाहिए? इस सूरत में असूल इलाज, ग़िज़ा तो आपको बता दी, अब असूल इलाज बताना है। तो इसमें आपने सबसे पहले ये नुस्खा तैयार करके रखना है। इसमें एक है हल्दी, दूसरी है मुलट्ठी और तीसरी चीज़ है सौंफ। ये तीनों चीज़ें आपने हम वज़न लेनी है, साफ़ करनी है। हम वज़न लेकर सफूफ कर लेना है। अच्छा, ये चौथाई चम्मच जो है दिन में 3 बार आपने इस्तेमाल करना है। ठीक है। बच्चों को 1 ता 2 रत्ती देना है। ठीक है। ये नुस्खा जो है ये जिगर, मिसाना, आंतें वगैरह की बुखार, नज़ला, खांसी के लिए बेहतरीन मुरक्कब है। घर में तैयार हो सकता है और बहुत महफूज नुस्खा है। इसके अलावा इसके साथ अगर बुखार मुसलसल रह रहा हो तो आपने ये नुस्खा
तैयार कर लेना है। इसमें काली मिर्च है और दूसरी चीज़ है मगज़ करंजवा, ठीक है। ये दोनों भी बराबर वज़न, और इसमें आपने काली मिर्च के बराबर जो है वो गोलियां बनानी है, ठीक है। और 2 गोलियां दिन में 3 बार, ठीक है। 10 साल के बच्चे तक जो है ये आपने 1 गोली देनी है, और इससे ऊपर जो अहबाब हैं उनको आपने देनी है 2 गोलियां, ठीक है। अगर इसके साथ बुखार मुसलसल रह रहा हो और ना उतरता हो, ठीक है। अच्छा, अब खांसी हो और गले की खराश हो या दमा की कैफियत हो तो उस सूरत में आपने ये नुस्खा बनाना है। इसमें आपने लेनी है कुश्ते शीरी, ठीक है, और दूसरी चीज़ है मुलट्ठी। ये पाउडर होना चाहिए, यानी 500 ग्राम पाउडर ये हो और 500 ग्राम पाउडर जो है वो मुलट्ठी हो, क्योंकि अगर आप 500 ग्राम मुलट्ठी लेकर सफ़ूफ करेंगे तो ये कम हो जाएगा। लिहाजा आपने सफ़ूफ करने के बाद इसका वज़न करना है, यानी कुश्ते शीरी 500 ग्राम और मुलट्ठी 500 ग्राम। इसमें सत पुदीना आपने मिलाना है 20 ग्राम सत पुदीना, ठीक है, 20 ग्राम। ये पुदीना को किसी चीज़ में रगड़ लें या इसको किसी बर्तन में डाल के हल्की सी आंच दिखाएं तो ये सत पुदीना जो है ये फ़ौरन ही पानी बन जाएगा। तो इसको कुश्ते शीरी और मुलट्ठी के सफ़ूफ में अच्छी तरह मिक्स कर लें। चाय वाली चम्मच जो है वो दिन में 3 बार, चाय वाली चम्मच दिन में 3 बार बड़े अफराद के लिए, और बच्चों के लिए 2 रत्ती जो है वो सुबह दोपहर शाम 1 कप पानी में 1 चम्मच शहद मिलाकर सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करना है। ये नुस्खा बुखार, नज़ला, खांसी, खराश, मैदे की तेज़ाबियत, जलन, आंतों की सोजिश, दमा, इन तमाम अमराज के लिए ये नुस्खा बेहद मुफीद साबित होता है। इसको बनाइए, घर में रखिए। ये तीनों चीज़ें जो है ये बुनियादी तौर पर क़ुव्वत मुदाफ़ियत को बढ़ाती हैं और इसके साथ साथ हरारत का इलाज भी है, यानी गर्मी की ज़्यादती की वजह से जो अमराज पैदा होते हैं, लाहक होते हैं, उनका ये बेहतरीन इलाज है।